हेलो भाई, मैं हूं देवांश। अगर आपकी गाड़ी में भी ड्राइव करते हुए अनइवन नॉइस आती है तो उसका कारण पार्सन ट्रे हो सकती है। इसमें आपको मैं पूरा सॉल्यूशन बताने वाला हूं, तो आइए शुरू करते हैं। जैसे कि अभी मैं इसको इधर उधर कर रहा हूं तो आप देख रहे हैं इसमें एक अनइवन नॉइस है। तो इसको कैसे ख़त्म करें वो इस वीडियो में देखते हैं। तो आइए शुरू करें। तो आपको एक टिश्यू पेपर को लेना है और उसको दो हाफ में फाड़ देना है। तो जैसे मैंने इसको फोल्ड करा और उसको फाड़ दिया, तो अब आपको क्या करना है, इसको हुक पे लगाना है और इसके ऊपर आपको टेप से इसको उसी जगह पर चिपका देना है। तो आइए इसको चिपकाते हैं। आप कोई भी इस तरीके की टेप ले सकते हैं जो थोड़ी साइज़ में पतली हो, ताकि वो आसानी से वहाँ पर चिपकाई जा सके। आपको टिश्यू को लेकर टेप के साथ उस हुक पर चिपका दें और कोशिश करें वो कोने में ही रहे, पूरे हुक पर आपको नहीं चिपकाना है, क्योंकि हमें जो हुक और पार्सल ट्रे के बीच का गैप है उसको कम करना है, ताकि पार्सल ट्रे लेफ़्ट राइट में मूव ना कर सके। तो अब ये पूरी तरह से फिक्स हो चुका है। ऐसे ही आपको दूसरी तरफ भी करना है। सेम तरीके से आपको यहाँ पर भी एक टिश्यू पेपर लेना है और उसको फोल्ड कर देना है। आप टिश्यू पेपर की जगह कोई पेपर या और कोई न्यूज़पेपर वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। तो अभी इसको यहाँ पर लगाना है और सेम तरीके से आप टेप लेंगे और उसको उसके ऊपर चिपका देंगे। और जैसा कि मैंने बताया, कोशिश करनी है उसको पूरा कोने में ही रखें। पूरे हुक पर आपको पेपर नहीं चिपकाना है, नहीं तो पार्सल ट्रे के अंदर अच्छे से फिट नहीं हो पाएगी। इसको मैंने इस पर पूरी तरह से लपेट दिया और इसको फिक्स कर दिया। तो मैंने इसमें दो काम किए हैं। एक, जो आपके यहाँ जो हुक्स होते हैं जिसमें आपकी पार्सल ट्रे अटैच होती है, वहाँ आपको एक टिश्यू के साथ ऐसे इसको कोने में करके टेप लगा देनी है, ताकि यहाँ बीच में स्पेस कम हो जाए। दोनों तरफ आपको यही करना है। दूसरा मैंने क्या किया है, इसमें मैंने कुछ कार्डबोर्ड लेके उसको 3 लेयर में चिपका दिया है। उसके बाद जो डबल साइड टेप है उसको आपको लेना है और इस पर आपको अटैच कर देना है। ये मैंने यहीं क्यों चिपकाया, यहाँ क्यों नहीं चिपकाया, वो भी मैं आपको कुछ देर में, जब पार्सल ट्रे पे हम रखेंगे तब वो आपको समझ आ जाएगा मैंने इसको यहाँ पर क्यों लगाया है। दोनों तरफ आपको यही काम कर देना। तो अब हम इसमें पार्सल ट्रे को रख कर देखते हैं कि इसमें कुछ फ़र्क पड़ा या नहीं हुआ। तो अभी हमने इसमें पार्सल ट्रे रख दी है। अब मैं आपको बताता हूँ मैंने ये कार्डबोर्ड इनको यहाँ पर क्यों चिपकाया है। तो जैसा आपने देखा, यहाँ पर दोनों तरफ आपको एक पेपर या फिर टिश्यू पेपर से टेप के साथ उसको चिपका देना। और यहाँ आपको जो कार्डबोर्ड है वो इसी में चिपकाया, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको पार्सल ट्रे में कुछ ग्रिप पहले से मिलती है, पर ये नॉइस को ख़त्म करने में पूरी एफिशिएंट नहीं है। इसलिए आपको देखना है कि ये ग्रिप कहाँ तक आ रही है। तो मैंने इसको जब यहाँ रखा तो ये ग्रिप यहाँ पर ख़त्म हो गई। तो उसके आगे जो स्पेस है वही आपकी गाड़ी में साउंड करता है। तो यहाँ आपको एक कार्डबोर्ड चिपका देना। दूसरी तरफ भी आपको सेम तरीके से ऐसे ही कर देना। तो आप देख सकते हैं इसको मैं जब इधर उधर कर रहा हूँ, अब इसमें कोई भी साउंड नहीं आ रही है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। ऐसी वीडियोज़ आती रहेंगी। थैंक यू सो मच।